प्रणाम चंद्रशेखर जी। आप हक श्री राजी महाराज वेदांत के धनी सच्चिदानंद स्वरूप आप श्री प्राणनाथ जी, मेरे प्रीतम का मुख और मुख की शोभा हम रूहों को वर्णन करके बताए। रोज हम बस यही मेरे प्रीतम के इश्क को पाने के वास्ते ही ये सारी मेहनत कर रहे। अभी एक बात हुई कि रज्जी इलम और साहिबी के छींटे मार रहे, बच गए, वो इश्क में डूब गए। बिल्कुल सही बात। यदि इलम के अंदर पड़ गए तो इल्मी तो हो जाएंगे, इश्क नहीं आएंगे। तनी ने यही बात बता दी। इलम चातुरी खूबी अंग की, यही देखने न दे मेरे दुल्हे के मुख का नूर। ये इलम ऐसी चातुर्यता है, और बिना इलम से इश्क की पहचान भी नहीं होनी है। इलम इतना ही अनिवार्य है, लेकिन हम इलम को किस ढंग से लेते हैं, सबसे बड़ी बात वही। अभी जो ये चर्चा हो रही है, इसके एक एक शब्द के अंदर प्रीतम का इश्क भरा पड़ा है। यदि इन्हीं शब्दों को हमने सिर्फ शब्द के रूप में लिया तो चातुर्य आएगा। इन शब्दों का कोई मायना नहीं हो सकता। इन शब्द सुनते ही हमारे दिल के अंदर वो प्यार उमड़ना चाहिए। जैसे मैंने कहा था कि आम का नाम सुनते ही वो आम का फल हमें नजर में नहीं आना चाहिए, आम का रस का स्वाद हमारे मुख में आ जाना चाहिए। शब्द आम बोला जाएगा, यदि आम शब्द सुनकर हमें वो फल नजर में आया तो उसका टेस्ट कैसे आएगा। यदि आम शब्द सुनते ही उसका रस आ गया, तब तो जाके उसकी मौज, उसका आनंद, उसकी खुशबू, उसका रस, उसका स्वाद हम ले पाएंगे। तो ये इलम हमें प्रीतम की यही सारे गुणों की पहचान करा रहा। ये इलम सुनते ही हमें माशुक के ये सुंदर मुख, माशुक के एक एक अंग और उन अंगों में भरा हुआ प्यार, वो तुरंत हमें नजरों में आ जाता। उन अंगों में भरे हुए इशारे, उनके अपार गुण, और वैसे भी आशिक वो ही कहलाता है जो आशिक के अंग अंग में प्यार ही प्यार जिसे नजर आता। आशिक वही है। आशिकी में कभी कुछ पाना नहीं होता है। आशिकी में तो गवाना होता है। आशिकी तो कुर्बानी का नाम। आशिकी समर्पितता हो जाती है। आशिकी कभी भी अपनी तरफ से कोई बात रखती ही नहीं है। आशिकी में तो बस माशुक को ही रिझाना है, माशुक को देखना है, माशुक के सुख में डूबना।
ये आशिकी, आशिकी में कुछ पाना तो होता ही नहीं। मेरे प्रीतम हमें अर्श की वो आशिकी बता रही है। माशूक का मुख देखते ही बस उस मुख की अपार अदाएं और उन अदाओं के ऊपर फिदा हो जाए, वो आशिक है। आशिक का काम ही वही जो हक की खूबियों को अपने दिल में भर ले, उनके एक एक इशारों के ऊपर अपने आप को न्यौछावर कर दे। ऐसे मेरे प्रीतम के मुख का वर्णन करते हुए धनी जी फरमा रहे हैं, वर्णन करो रे रूह जी माशुक मुख सुंदर। मेरे प्रीतम के इस सुंदर मुख का वर्णन कर रहे। हमें इन शब्दों को सुनते ही अपनी अर्श की नजरों से, रूह की नजरों से प्रीतम के मुख को न सिर्फ देखना है, उनके एक एक अंग के गुण, उन गुणों में डूबना है। कैसे मेरे प्रीतम के एक एक अंग हमें अपनी ओर आकर्षित करके हमारा ध्यान उस तरफ खींच रहे। ये शब्द सुनते ही हमारे नजरों के सामने प्रीतम का ये सुंदर मुख जाना चाहिए। उन मुख की सारी खूबियां और उस अंगों से बहता हुआ इश्क हमारे दिल के अंदर भर जाए। ये वर्णन मेरे प्रीतम कर रहे हैं। कोमल शोभा अलेखे खोल रूह के नैना अंधारा। कैसा है मुख? कोमल शोभा अलेखे, अलेखे बेशुमार अनंत अपार कोमलता। उस कोमलता को सिर्फ छूने से नहीं, नजरों से भी एहसास हो जाता है। जैसे फूल की पंखुड़ी कितनी कोमल है, इस कोमलता को परखने के लिए उस फूल को स्पर्श करना जरूरी नहीं है। उसे देखते ही उसकी कोमलता, उसकी सुंदरता, उसकी सुगंधिता, उसका रूप, रंग, तेज, गुण सारे हमें महसूस हो जाते। इसीलिए उस फूल को तोड़ने की या उसको पकड़ने की आवश्यकता नहीं होती। बस मेरे प्रीतम के मुख की एक कोमलता, अपार गुणों से लबालब भरी हुई, बेशुमार गुण जिसमें भरे पड़े हैं। कौन से गुणों की कौन से बातें यहाँ पे धनी जी कह रहे के समझ आवे, ये आशिक रूह जानती है। आशिक ही अपने माशूक की ये सारे गुणों को एहसास कर सकते। ये आशिक के लक्षण है। हक इल्म के आरिफ मेरे प्रीतम के इन शब्दों को जो समझने वाले हैं, वही तो हम रूहें हैं।
इन बातों को समझते और समझते ही इन सारे गुणों को हम आत्मसात कर लें। कोमल शोभा अले एक गुण थोड़ी है, अपार गुणों से भरे माशुक मेरे प्रीतम के मुखारविंद, उसकी कोमलता, बेशुमार कोमलता, ये शब्द में नहीं आ सकती। उसका तो एहसास किया जाता, और एहसास कैसे होगा? खोल रूह की नजर अंदर, अर्श की नजरों से, परात्म की नजरों से, रूह की नजरों से जब हम इस सुंदर मुख को देखेंगे, आंख बंद करके देखिए उस मुख को, कितनी कोमलता, कितनी सुंदरता, मासूमियत, भोलापन, शर्म से भरा हुआ, नाजुक, पलके झुकाए, लालिमा से लबालब, और मुस्कुराता हुआ मेरे माशुक का ये मुख, बस देखते ही प्यार आ जाता है। इसीलिए ये शब्द शब्द नहीं है। कोमल शोभा क्या शब्द बता दिया प्रीतम ने? अर्श के सारे गुण माशुक मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर जैसे झलक रहे हैं। एक एक गुण को निरख निरख के जो सुख मिल रहा है, हम आशिक रूहों, ऐसा लग रहा है कि तड़पती प्यासी रूह को जैसे प्यास जल मिल गया, तृपित हो गई। इस मुख की कोमलता को नजरों में भरकर ही हमारी सारी जन्मों जन्म की प्यास बुझ गई। ये देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि अब जैसे और कुछ देखने की चाहना ही नहीं बची। माशुक मुख कोमल, अर्श के नजरों से, अर्श के तन से इस मुख की सुंदरता, अर्श के नजरों से हम देखेंगे। ललित लाल मुख सागर, कहो अचरज के अद्भुत। ललित लाल मुख सागर, कई कलाओं से भरा हुआ, एक एक अंग की एक एक रेखाओं में कई गुण भरे है, कई अदाएं भरी है, कई मस्तियां छिपी है। ऐसे ललित मुख के लालिमा अंदर ऐसे गुण भरे है। किस चीज की मैं यहाँ पे वर्णन करूं? इनके एक एक अंग के गुण वर्णन करूं, इनकी चकलाई चंचलता की वर्णन करूं, उसके गौर उज्जवल
लालिमा को बताऊं, किस चीज को यहाँ पे मैं शब्द मिल रहा हूं, कौन से शब्द प्रयोजन करूं ताकि आशिक को आराम मिले। लाजवाब, अति सुंदर, बेमिसाल, जिसकी तुलना किसी के साथ भी नहीं कर सकते, जिसकी मिसाल ही न हो, जिसे दर्शाने के लिए और कोई तुलनात्मक चीज ही न हो। ऐसे लालिमा युक्त, और कैसी लालिमा, प्रातः काल से सूर्योदय, जैसे पूरा आसमान एक लालिमा से भर जाता है। जैसे दूध में केसर डाले और कैसी लालिमा बन जाती है। और वो लालिमा अंग अंग में ऐसे निखार से दिख रही है, मेरे दिल को चुभ लेती है। और इसी लालिमा के कारण पूरा अर्श, अर्श की एक एक न्यामत जैसे लाल लाल नजरों में आई। जैसे प्रातः काल को सूर्य उदय होते हुए उसकी लालिमा से पूरा आसमान लालिमा से भर जाता है। बादल भी लाल नजरें आती, उड़ते हुए पंछी भी लाल नजरें आती, पेड़ पौधे भी लाल लाल नजरें आते हैं। अरे बहता हुआ जल भी उसी लालिमा में रंग जाता है। हर चीज मेरे प्रीतम के रंग में रंग गई। अपार गुणों से मेरे प्रीतम के इस लालिमा युक्त मुखारविंद की शोभा कैसे यहाँ पे बयान करे। अद्भुत, आश्चर्यजनक, उपमा से परे, सारे गुणों से भरी हुई मेरे प्रीतम का ये मुख सागर एक तरफ से जैसे उज्जवल चमकता है और एक तरफ से जैसे गहरी लालिमा लिए। कैसे सुंदर मुख मेरे प्रीतम का। यदि ये देख कर ही जो प्यार न आया, ये शब्द सुन के ही मर मिटने का चाहना न हुई, तो वो आशिक रूप कैसे है, ये आशिकी कैसी है हमारी। इतना सुमधुर, इतना सुंदर, चंचल, चतुराई से भरा, नटखट, ऐसे स्वरूप को देखते ही हम फिदा क्यों न हो जाए। क्यों कर आवे बानियों में ए बका सूरत लाहूत। अर्श की इतनी सुंदर स्वरूप कैसे बानी में कहा जाए, किन शब्दों में उसको नवाजा जाए, किन शब्दों से इसको यहाँ पे वर्णन किया जाए। एक एक अंग जैसे
किसी मूर्तिकार ने तराश कर बने, उसकी कोमलता, नरमाई, अंग अंग से जैसे इश्क बह रहा है, इतना सुंदर मुख किन शब्दों से यहाँ पे वर्णन कर, उस वर्णन करने के लिए कोई शब्द ही नहीं है इस संसार में। इस वास्ते तो शब्दातीत है, शब्द से परे है। इस मुख की शोभा को शब्द में नहीं वर्णन कर सकते, उसको अनुभव कर सकते, उसको देख सकते हैं, निहार सकते हैं, उसे स्पर्श कर सकते हैं, उसको दिल में भर सकते हैं। इसके एक एक गुण को, उस गुण के अंदर हम अपने आप को समर्पित कर सकते हैं। ऐसे मधुर नाक नकश कोमल, ये मेरे प्रीतम के मुख का वर्णन करना असंभव है, नामुमकिन। इसलिए ये शब्द शब्द नहीं है। इतना मधुर मुख बस हम रूहें ही इसको निहार सकती है, उसको आत्मसात कर सकती है, दिल में बसा सकती हैं। मुख घोर जरे कसुम्बा, शोभा क्यों कहूँ बड़ो विस्तार। मुख गौर जरे कसुम्बा, मुख से जैसे ऐसे रस टपक रहा है जिसे चखने मात्र से ही एक नशा छा जाता है। कसुम्बल रंग कहते हैं गहरी चमकदार लालत को, और कसुम्बे का नशा कहते हैं अफीम के नशे। मुख गौर झरे कसुम्बा, ये एक शब्द में तो अपार रस भर दिया। मेरे प्रीतम के इस उज्जवल मुख से जो प्यार बह रहा है वो पागल कर देने वाला। वैसे भी इश्क में कोई होशो हवास कहाँ रख सकता है। इश्क है ही उसे कहते हैं जहां होश गवा दी जाए। होश में रहना और इश्क करना दो काम कैसे हो सकते हैं? दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते। या तो होश में रहो या तो इश्क कर लो। जो इश्क करेगा वो होश में नहीं रहेगा, वो होश गवा देने की बात। ये नशे में डूबने की बात है। इश्क का नशा ही ऐसा है कि इसमें माशूक के सिवा और कोई नजर में ही नहीं आता।
इश्क का नशा ही एक है कि आशिक सारा काम काज छोड़कर, दुनिया की हर फिक्र को छोड़कर, दुनिया की हर चालाकी को, हर बुद्धिमत्ता को छोड़ते हुए एक प्रीतम के प्रेम में पागल, अपने माशुक के पीछे पागल हो जाए, जिसे अपनी भी शुद्ध बुद्ध न रहे, वो आशिक है। जो होशो हवास में है, जिसे शुद्ध बुद्ध है, वो आशिक कैसे हो सकता है? आशिक की तड़प अपने माशुक को पाने के लिए पल पल बढ़ती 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 जाती है। वो आशिक है जो माशुक के बिना एक पल भी न रह सके। आशिक वो है जिसकी नजरों में माशुक की मनोहर छवि ऐसे बस जाती है कि उसके सिवा और कोई चीज नजर ही नहीं आती। और ये तो मेरे माशुक, मेरे प्रीतम का मुख ऐसे नशे में धुत कर देने वाला कि हम इन मुख को देखने के बाद और कोई चीज देख ही न सके, और कुछ हमारी नजरों में ही न आए। ऐसे गौर, उज्जवल, कसुम्बियल, लालिमा से भरा हुआ नशे से जैसे बहते हुए नशा मेरे प्रीतम का ए मुख, कैसे बताओ उसकी शोभा। दोनों काम कैसे हो सकते? या तो ये मुख देख कर बेहोश, या मुख को देखकर उसका वर्णन करे, उसका विस्तार से बतावे। दो काम नहीं हो सकते। जो वहीं पे अटक गई है आशिक रूह की नजर, वो आगे वर्णन क्या कर सकती? जिसने अपना आपा खो दिया, वो आगे वर्णन क्या कर? इस सुंदरता को महसूस करने के बाद, मेरे प्रीतम के इस गौर उज्जवल अति सुंदर प्यार भरी मेरे प्रीतम की सूरत देखने के बाद होश कहाँ रहे कि उसका वर्णन करे। कहां से लाएगा वो होश? जब बेसुध हो जाए इस स्वरूप को देखते देखते, उसी के अंदर रल गल जाए। लेकिन हम रूहों के वास्ते मेरे प्रीतम इस मधुर स्वरूप को, इस मधुर मुस्कान को हम रूहों के वास्ते शब्द में लेकर आए। अब इन शब्द को सुनकर हमें बेसुध होना है, हमें होश गवा देने हैं इस मधुर स्वरूप को निरखते निरखते।
और कोई चीज नजरों में ही कैसे आ सकती? नई बात नई शब्द लावे तो लावे कहां से? कौन से शब्द को बतावे ताकि मेरे प्रीतम के मुख का इस सुंदरता का, इस कोमलता का वर्णन कर दिया जाए। शब्द बड़ो विस्तार। इसी शोभा में रूह ऐसे डूब जाए, आगे कोई सुनने की आवश्यकता ही ना पड़े। यही तो प्यार है हमारा, आशिकी यही है कि जहां हमारी नजरें गड़ जाए, बस वहीं पे अपने शुद्ध बुद्ध को खोकर हम मस्त हो जाए, डूब जाए, उसी अंग की शोभा में डूब जाए। ये इश्क है। इश्क कोई नुमाइश की चीज थोड़ी है। इश्क कोई वर्णन करने की बात थोड़ी होती है। इश्क की कभी कोई व्याख्या थोड़ी होती है। ये मेरे प्रीतम के घोर कसुंबल, कसुंबे से भरे हुए इस नशा कर देने वाला इस स्वरूप को वर्णन करने के वास्ते कोई नहीं है इस संसार में। आशिक रूह बस इसी की खूबी में, उसी की मस्ती में, उसकी लाली में जैसे लाल हो गई, उसकी मस्ती में मस्त हो गई। और मस्ती जब दिलो दिमाग पे छा जाती है, तब प्रीतम के सिवा और कोई चीज नजर में आती ही नहीं है। आशिक रूह बस उसी में डूबती रहती है। रंग कहो के सलुकी, ए नावे माहे सुमार। किस चीज का वर्णन करूं? रंग का वर्णन करूं या उसकी सलूकी बताऊं, उसकी सुगढ़ता, उसकी बनावट? तराशे हुए एक एक अंग, उसके अपार गुणों का ये वर्णन करूं कि इस लालिमा युक्त रंग का वर्णन करूं, इसकी गौर और उज्जवलता को बताऊं? यहाँ जुबान ही लड़खड़ा जाती। बता तो बता दे क्या? शुद्ध है ही कहाँ की बता। ऐसे मेरे माशूक के अति सुंदर मुख में कैसे बतावे, किसके साथ उसकी तुलना करें? बस उसको तो आशिक की नजरों से देखते हुए उसी की मस्ती में डूब जाना है। न उसका रंग का वर्णन कर सकते हैं, न उसकी सलूकी का वर्णन। नाक नकश ऐसे पूर्ण है,
मिहीन रेखाएं, मन लुभावन, और उसमें भी मेरे प्रीतम की अदाकारी। हम रूहों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए विभिन्न मुख मुद्राएं करके जब हमारी ओर देखते हैं, आशिक रूह कैसे अपने होश संभाल सकते, कैसे अपने आप को रोक सकती है अपने माशूक के बाहुओं में पहुंचे बिना। हम कैसे अपने आप को रोक सके, इतना नशीला मेरे प्रीतम का मुख, इतनी उज्ज्वलता सर्व गुणों से लबालब भरा हुआ मेरे प्रीतम का मुख, कैसे आशिक रूह इससे दूर रहे। बहुत तेज भूख लगी हो और सामने रस से भरे हुए थाल लगा हुआ हो, कैसे वो भूखा उस थाल के ऊपर झपटने से अपने आप को रोक पाए। ऐसे अपार गुणों से भरा मेरे प्रीतम का मुख, और हम आशिक रूहें कैसे दूर रह सके। दिल में हम बसाकर ही चैन मिलेगा हमें इस सुंदर स्वरूप को। कहो सागर मुख ज्योत का, के कहूँ महर सागर। मुख मंडल, कहूं सागर मुख ज्योत का, मुख की एक एक अंग और उस अंग की एक एक रेखाएं ऐसे शोभामान हो रही है, कैसे ज्योत का सागर लहरा। एक अंग की चमक, उज्ज्वलता, उसकी लालिमा, और हर एक अंग की लालिमा भी अलग अलग। जब मेरे प्रीतम के गुण उन अंगों से झलकते हैं, तो वो ही अंग की शोभा बदल जाती है। जब प्यार उमड़ आता है, तब कान की बुट्टे ऐसे लाल हो जाती है। उस गहरी लालक को मैं देख रही हूं। उन कान की बुट्टी की लालिमा बस मुझे वहीं पे रोक रखी है। आशिक रूह मुख के एक एक रेखाओं के रंग में पृथ्वी का प्यार महसूस करती। कैसे प्यार में मेरे प्रीतम के गाल गुलाबी हो गए,
और मुस्कुराती हुई जब प्रीतम नेत्री और नजर डाल रहे हैं, तब प्रीतम के होठों की इस लालिमा और अधिक गहराई से चमक रही है। नाक भी उसी अदा में चमक रही है। और जब मुस्कुराते हैं प्रीतम, तो प्रीतम के गाल ऐसे फूल जाते हैं, आंखों के नीचे जैसे ऊपर ऐसे उठ जाते हैं ऊपर की ओर, जैसे लाल शेड उन गालों के ऊपर नजर आते हैं। आंखों की तो बात क्या कहूं मैं, इन काली जरारे नैनों की और इसके नशे की बात ही क्या कहूं मैं। बस जैसे पूरा ज्योत का सागर मुख के ऊपर लहरें ले रहा है। अंग अंग से जैसे इश्क का सागर बड़ी बड़ी लहरें उठ रही है, और इन ही लहरों में मेहर भी उछल उछल कर मेरी और बह रही। और ये मेहर ही है जो इस मधुर स्वरूप मेरी नजरों में बस जाता है। ये मेरे माशूक, मेरे प्रीतम की मेहर ही है जो उनके एक एक अंग की सलवों की कोमलता, नाजुक नरमाई हम आशिक रूहों को दिल में बस जाती है। यही तो मेहर है मेरे प्रीतम की। अर्श में तो ये सुख हम लूटती ही है, खेल में भी मुझे इस सुख जो मिल रहा है, यही तो मेहर है। और क्या मेहर चाहिए आशिक को कि अपने माशुक का मुख नजरों में आ जाए, अपने माशुक का मुख दिल में बस जाए, माशुक के एक एक अंग की सुंदरता दिल में बस जाए। यही तो मेहर है। अब मैं क्या सागर की उपमा दूं इस मुख को, ये ज्योत का सागर है कि मेहर का सागर, ये सुंदरता का सागर है, ये इश्क का सागर है। जैसे सारे सागर एक साथ इकट्ठे हुए, आठों सागर की खूबियां मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर जैसे झलक रही। एक एक अंग जिसके अंदर आठों सागरों की खूबियां भरी, रस भी उसी में, मेहर भी उसी में, इलम भी उसी में है, प्यार भी वही है। अपार सागर जैसे लहरा रहे हैं, ऐसे मेरे प्रीतम का मुख, और इन लहरें जैसे मेरे दिल में समा जाती हैं। एक हो सागर कलाओं का,
जुबा कह न सके क्यों कार। ललित लाल अनंत कलाओं से भरा, एक एक अदाएं मेरे प्रीतम की, कैसे मेरे प्रीतम अपने नैनों के डोरे को आगे पीछे हिला रहे हैं, कैसे पलक झपकाते हैं, कैसे पलक उठाते हैं, कैसे भंवरों को खींच के और तेज कर रहे हैं, कैसे अपने नैनों की अणिया को और अधिक गहरी माने। इन कलाओं को तो देखो, और उसी समय प्रीतम के ओठ कैसे खींचते हुए एक और को तिरछे हो गए हैं और हड़बची ऊपर की ओर उठ जाती है। उसी समय प्रीतम के गालों की लालिमा जैसे बिखर रही है और केश की लटकने ऐसे घूम रही है, एक एक अंग अनंत कलाओं से जैसे नृत्य कर रहा। क्या उपमा दे इस मुख के सागर को? शोभा का सागर है, ज्योत का सागर है, मेहर है कि कलाएं हैं, रंग रूप है कि कोमलता का सागर है, सुगंधिता का सागर है? समझ में नहीं आ रहा। इतने सुमधुर स्वरूप आशिक रूप निरख निरख के सुख पाती है। अनंत गुणों से भरा मेरे प्रीतम का ये मुख और उसके ऊपर उठती हुई अनंत गुणों की ये लहरें सुख और शीतलता प्रदान कर, उसके साथ साथ विरह की अग्नि भी पैदा कर, एक मुख को पाने की चाहनाएं भी तेज होती जा रही है। इन ही सागरों में जैसे सारे गुण भरे पड़े, जैसे अग्नि की छटे भी आ रही है जो मुझे विरह में जला रही, सुंदरता की लहरें भी आ रही है जो मुझे और अधिक आकर्षित कर, दिल को ठंडक भी पहुंचा रही। ऐसे मदहोश होती जाती है हम रूहें इस सुंदर स्वरूप से अलग ही न हो सके। जैसे नशा छा जाता है दिलो दिमाग के ऊपर और अपने होशो हवास खोती हुई इस मधुर स्वरूप को आशिक रूह बस निहारती रहती है, निहारती रहती है, निहारती रहती है। मोख चौक कहो के चकलाई, के शीतल सागर सुख। कौन सी उपमा देवे? इस मुख के अंदर के गुणों को किन शब्दों से बयान करें? मुख चौक कहूं के चकलाई, एक एक अंग चेतन
और कई प्रकार से गुणों से भरे। इस पूरे मुख को मैं मुख कहूं कि अनंत गुणों का समूह कह। अंग अंग में बेशुमार गुण भरे हैं। किन गुणों को मैं बताऊं यहाँ पे? उस मुख को देखते ही व्याकुलता भी बढ़ जाती है कि किस घड़ी में हमने इस मुख से जुदागी का सोच भी लिया। किन मनहूस घड़ी में एक खेल देखने की चाहना, ऐसे मधुर मुख को छोड़कर आशिक रूह कैसे अपनी नजर को कहीं और नजर कर सकती है। ऐसे मुख के अंदर शीतलता भी मिल रही है। ये देखती हूं तो जैसे कलेजे में ठंडक पहुंच जाती। ये सुख पाने का एक सुख आनंद दिल में मिल जाता है कि मेरे प्रीतम के मधुर मुख को देखने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हो। इस सुख का सागर मुख के ऊपर लहरा रहा है, जो हमें कई प्रकार के आनंद, उत्साह, प्रेम दे रहे। किन गुणों का वर्णन करूं मैं? ये मुख छवि ऐसी सुहाती, इसके अंग अंग की चेतनता, चकलाई, ऐसे चंचल अंग अंग भरे पड़े हैं और हम रूहे बस उसी को देखते देखते कभी अघाते नहीं, प्यास बुझती नहीं। और प्यास बुझ जाए तो वो आशिक रूह नहीं। जन्मों जन्म बस यही सुख मिलता रहे। एक पल के लिए भी प्रीतम के इस मधुर स्वरूप से मेरी नजर न हटे। जब तक सांस चल रही है बस यही सुख मुझे मिलता रहे। ये कहो सागर रस का, जो नूर जमाल का मोखा। मेरे प्रीतम के मुख का जमाल, मेरे प्रीतम के मुख की इन खूबियां, मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर का ये रस, ये शीतलता, ये सुंदरता, कोमलता, यही तो जमाल है। जो इश्क भरा पड़ा है वही तो जमाल है, नूर जमाल का। सारे गुण जिस मुखारविंद के ऊपर झलक रहे हैं यही जमाल है। यही गुण अमर रूहों को अपनी ओर आकर्षित कर रहे। आशिक रूह और क्या चाहिए उसको?
आशिक रूह को चाहिए क्या? प्रीतम का प्यार, इन नशीली आंखों का रस, इन लबों का रस, इस रसना का रस। आशिक रूह को और क्या चाहिए? प्रीतम के नयनों से एक एक रस हम पीने वाली आशिक रूहें और उसी मदहोश मस्ती में डूबने वाली हम आशिक रूहें। प्रीतम अपने मुख के रस का सागर हम रूहों के वास्ते जैसे खोल कर देगा, पी ले, मन भर के पी। इस खूबसूरती में हम रूहें डूब जाती हैं, उस नेत्र की गहराई में हम रूहें ऐसे डूब जाती है। और प्रीतम के होठों के रस, ये सागर कैसे कहूं मैं, जिस सागर को पीते ही हमारी प्यास बुझ जाती है। रस कहूं सागर का, सागर का रस का सागर जैसे पर, यही तो मेरे प्रीतम के इश्क का जलाल है, यही मेरे प्रीतम के इश्क की झलक है, जब उनके मुखारविंद के ऊपर झलक रही है। और हम आशिक रूहें उसी के अंदर डूब जाती हैं। के कहूँ सागर तेज का, के कहूँ सागर सराम। एक एक गुण मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर जैसे जल, अब कहूं सागर तेज का कि सागर शरण का, उन शर्मीली आंखें अंग अंग में जैसे शर्म से लालिमा भरी हुई, शर्म का सागर जैसे झलक रहा है। शर्म का एक गुण ही तो हम आशिकों को कायल कर देता। माशुक के मुखारविंद के ऊपर ये अपार गुण हम आशिक रूहों को पल पल अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। के नूर सागर कहो बिलंदा, के चंचल गुना नरामा। सारे गुण जैसे सागरों की मानिंद लहरा रहे हैं। नूर सागर कहो बिलंद, बिलंद माने अपार विशाल, नूर ही तो नूर भरा पड़ा है। नूर के सारे गुण मेरे प्रीतम के मुख के ऊपर सागर की माफक लहरा रहे। एक एक गुण की अधिकता इतनी अधिक है कि हम जिस गुण को महसूस करते हैं बस उसी गुण के अंदर डूब जाते हैं। दूसरा गुण ही नजर नहीं आता। आशिक की नजरों में यही तो बात बस जाती है। आशिक की नजरें अपने माशुक के इस गुणों को अपने दिल में ऐसे भर लेती है कि एक गुण के सिवा और कोई गुण नजरों में नहीं आता।
के नूर सागर कहूं बिलंद चंचल गुण नरम। अंग अंग में चंचलता भरी, चेतनता भरी, नरमाई भरी है, कोमलता, सुगंधिता, तेज। किन सागरों को बता, एक एक गुण के सागर लहरा रहे हैं। कोई गुण की कमी महसूस ही नहीं हो रही। हम आशिक रूहें प्रीतम के मुख के इन गुणों के अंदर ऐसे डूब जाती है, ऐसे मस्त हो जाती है कि इन गुणों से कोई हमें बाहर ही न निकाल सकता, निकलना भी नहीं चाहती। हम डूबना चाहती है प्रीतम के इन गुणों के सागर, प्रीतम के मुख की शोभा में, प्रीतम के आंखों के नशे में हम ऐसे डूबना चाहते। मेरे मुख का सागर प्रीतम का इतना अधिक सुंदर, इन शब्दों में उसे वर्णन कर दिया जाए, इस वास्ते उसको सागरों की उपमा दे दी। एक एक गुण इतने अधिक हैं कि जैसे सागरों के मानिंद लहरा, और हम आशिक रूहे इस सुख में रात दिन जिंद है। ये प्रीतम के मुख सागर में चिलने वाली आशिक रूह के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम।